अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ट्रिकी इट बाय सानिया अली। आज का ट्यूटोरियल जैसे कि मैंने बताया था, हम देखेंगे आज हमारे बर्ड्स की साइड मूवमेंट के साइड की तरफ वो किस तरह से फ़्लाइट करते हैं। तो चलते हैं, बगैर टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। और यहाँ पर मैंने कुछ बर्ड्स लिए हैं। आज हम किस तरह से हमारा जो है फ़्लाइट जो है वो प्रिपेयर करेंगे, मैं आपको बताती हूँ। बहुत ही आसान मेथड है। आपको सिंबल वाले से ज़्यादा ईजी लगेगा ये वाला मेथड। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर डिफरेंट मैंने बर्ड्स लिए हैं और उनकी डिफरेंट फीदर पोजीशंस के साथ मैंने यहाँ पर रखे हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे कि एक बर्ड लेंगे और एक ही बर्ड की बॉडी के साथ हम डिफरेंट फीदर्स की मूवमेंट्स जो हैं वो शो करवाएंगे। तो मैं जो है फ़र्स्ट वाला बर्ड जो है वो रखती हूँ, यहाँ पर रखूँगी। और बाकी जितने भी बर्ड्स हैं उन सबको हम यहाँ साइड पे रख देते हैं। और हमारा ये वाला जो मेन बर्ड है इसको हम यहाँ सेंटर में रखते हैं। ठीक है। अब हमने क्या करना है, फर्स्ट फ्रेम पे तो हमें फीदर की यही पोजीशन चाहिए। अब हम 5 फ्रेम पे जाते हैं और F6 प्रेस करते हैं और एक की फ्रेम ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर हमने इन फीदर्स को जो है वो साइड कर देना है। और दूसरे जो फीदर्स हैं ये पोजीशन, क्योंकि फ़र्स्ट पोजीशन उसके बाद जब ये नीचे की तरफ आएंगे तो ये वाली पोजीशन आएगी फीदर्स की। और हमने इनको जो है यहाँ पर ऐड कर देना है। इसको हमने क्या करना है, अरेंज एंड सेंड टू बैक, और ये पीछे की तरफ चले गए। यहाँ पर थोड़ा सा नीचे करेंगे और ये हमारी हो गई सेकंड पोजीशन। उसके बाद हम जाएंगे 10 फ्रेम पे और यहाँ F6 प्रेस करके की फ्रेम ऐड कर लेंगे। और इन फीदर्स को भी अब हम हटा देंगे यहाँ से। अच्छा, अब इसमें ना एक बात का ध्यान रखना है कि हमारा जो बर्ड हो उसकी पोजीशन सेम रहे, ये यहाँ से हिले नहीं, ठीक है। क्योंकि उसके अगर ये हिल गया यहाँ से तो आपका जो स्मूथ जो है एनिमेशन नहीं बनेगा। अब इसको यहाँ पर रखेंगे और ये वाला जो इसका फीदर है इसको हम लेके आएंगे, थोड़ा सा यहाँ शो होना चाहिए। और अरेंज सेंड टू बैक, इसको हम थोड़ा सा यहाँ शो करवाएंगे इस तरह। ठीक है, ओके जी, ये थी इसकी थर्ड पोजीशन। अब हम जाएंगे F15 पे और F6 प्रेस करेंगे और इन फीदर्स को हम यहाँ से हटा देंगे। और अब हम लेके आएंगे नेक्स्ट वाली फीदर्स, ये वाली, चूँकि अब इसकी मूवमेंट होनी है डाउनवर्ड। तो अब हम देखेंगे नीचे की तरफ ये किस तरह से जाता है। तो इसको अब हम अरेंज कर देंगे यहाँ से सेंड टू बैक और थोड़ा सा ऊपर ले जाएंगे। ओके जी, अब हम जाते हैं हमारे 20 फ्रेम पे और F6 प्रेस करते हैं, की फ्रेम ऐड कर लिया। अब इन फीदर्स को भी हम यहाँ से हटा देते हैं और नेक्स्ट जो हमारा बर्ड है उसकी ये वाली पोजीशन है, यहाँ पर इसको ले आते हैं और इस फीदर को हम ले आते हैं इस जगह पर और इसको अरेंज करके बैकवर्ड मूव कर दिया। बस इतना सा ही शो होना चाहिए, इतना सा ही शो हो रहा है। और ओके, इसको थोड़ा सा ऊपर कर देंगे इस तरह। ओके, अब हम जाएंगे इस पोजीशन पे और यहाँ पर हम इन फीदर्स को हमने ऐड किया था। अच्छा, अब हम 25 पे जाएंगे, F6 प्रेस कर लेंगे और इनको भी हम यहाँ से हटा देंगे। अब हमारा लास्ट जो स्टेप है वो है इन फीदर्स को ऐड करना, सेंड टू बैक, और यहाँ से ये थोड़ा सा इतना सा हमें छोटा सा शो होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, अब हम देखते हैं किस तरह से फ़्लाइट करें। ओके, अब इशू कहाँ आ रहा है कि यहाँ पर देखें ये थोड़ा से नीचे हैं और फर्स्ट फ्रेम पे थोड़ा सा ऊपर हैं। तो जब हम एक फ्रेम से आखिरी फ्रेम से जब पहले फ्रेम की तरफ हमारी जो है मूवमेंट आएगी तो यहाँ से थोड़ा सा क्या कहते हैं, हमारी एनिमेशन जो है वो कटेगी। तो इस वजह से हम जो फर्स्ट फ्रेम है और जो लास्ट फ्रेम है वो सेम ही रखते होते हैं ताकि स्मूथ जो है ना एनिमेशन बने। ठीक है, अब लास्ट फ्रेम भी यही है और फर्स्ट पे यानी कि शुरू भी यहीं से होगा और ख़त्म भी यहीं पर होगा। अब हम क्या करेंगे, जितने भी एक्स्ट्रा हमारे पास यहाँ पर बर्ड्स हैं उनको डिलीट कर देंगे।
ओके जी, तो ध्यान हमने सिर्फ इस बात का रखना है कि इस बर्ड की पोजीशन जो है वो सेम रहे, ये बर्ड यहीं से हिले नहीं। अच्छा जी, अब ये तो हो गया कि ये हमारा बर्ड जो है एक ही जगह पे फ्लाई कर रहा है। इसका मैं आपको प्रीव्यू दिखाती हूँ। कंट्रोल इंटर प्रेस करती हैं तो ये प्रीव्यू शो करता है। देखिए कितना ही स्मूथ हमारा बना है एनिमेशन। अब हम क्या करेंगे, अब मैंने इसको मूव करवाना है इस पोजीशन से इस पोजीशन तक, तो उसके लिए यहाँ पर तो देखिए हमने फ्रेम्स ऐड कर दिए, तो यहाँ पर तो हम ट्विन नहीं लगा सकते क्योंकि वो जो मूवमेंट है वो ट्विन के बगैर नहीं आ सकती है। तो हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, इस लेयर को हम सिंबल में कन्वर्ट करने वाले हैं। जी, लेयर्स भी सिंबल में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, कन्वर्ट लेयर टू सिंबल वाले ऑप्शन में जाएंगे और इसको ओके कर देंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने पहले सिंबल में कन्वर्ट नहीं किया तो बाद में वो सिंबल बनेगा ही नहीं, ऐसा नहीं होता है। आप उसकी लेयर को ही पकड़ के यहाँ से सिंबल में कन्वर्ट कर सकते हैं। और अब आप इसको जहाँ मर्ज़ी जो है जाके लेके जा सकते हैं, जिस मर्ज़ी वीडियो में ऐड कर सकते हैं। और वहाँ पर जो है जब आप इस सिंबल में जाएंगे तो वहाँ पर आपका जो है वॉकिंग इसी तरह से जो फ़्लाइट है वो इसी तरह से हो रही होगी। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, सिंबल से बाहर आकर यहाँ पर हम फर्स्ट पोजीशन इसको ये वाली दे देते हैं और यहाँ पर हम इसकी लास्ट पोजीशन एक बनाते हैं F6 प्रेस करके, वो होगी हमारी ये वाली पोजीशन। और अब यहाँ पर हम इसमें ट्विन लगा देते हैं, क्लासिक ट्विन लगा दी। अब यहाँ पर ये एक ही, क्योंकि हमारे सिंबल में देखें फ्रेम्स का आपको हिसाब रखना होता है, फर्स्ट से लेके 30 तक हमने ये एनिमेशन बनाई थी। अब यहाँ पर भी हमारे पास फर्स्ट से लेके 30 तक ये मूव कर रहा है एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन की तरफ। तो 30 पर सिर्फ इसमें एक ही दफ़ा ये फ्लाई करेगा। ओके, इसमें विंडोज़ में जाएंगे, पहले हम इसको ग्राफिक में कन्वर्ट करते हैं। मूवी क्लिप को ग्राफिक कर दिया और फ्रेम पिकर से 1 फर्स्ट फ्रेम है और लास्ट फ्रेम हमारा 30 ही है। अब ये देखें एक ही दफ़ा ये उड़ा, लेकिन इस तरह नहीं होता। जब भी कोई बर्ड एक जगह से दूसरी जगह फ्लाई करता है तो उसमें बहुत सारे जो है मूवमेंट्स होते हैं। ठीक है, उसके लिए हम क्या करेंगे, इस टाइमलाइन में हमारे जो फ्रेम्स हैं उसको ज़्यादा कर देंगे, क्योंकि 30 तक तो एक दफ़ा फ्लाई किया, देन 60 तक दूसरी दफ़ा, ये पोजीशन इसकी सेम रहेगी। बस हमने हमारे जो वॉक साइकिल सॉरी हमने जो फ़्लाइट की मूवमेंट बनाई थी वो हम ज़्यादा कर देंगे। 90 तक ये 3 दफ़ा फ्लाई करेगा। ठीक है, 30, 60 देन 90 3 दफ़ा फ्लाई, देन 120 एंड 150 तक ये 5 दफ़ा फ्लाई करेगा। तो आपको इन बातों का जो है वो ध्यान रखना पड़ता है। ओके, यहाँ पर ये फ़्लाई तो कर रहा है, बट जिस जो है स्पीड से ये फ़्लाई कर रहा है उस स्पीड से इसकी मूवमेंट आगे की तरफ नहीं हो रही है। तो इसका मतलब है कि हमें इसमें कम फ़्लाइट्स ऐड करनी हैं, कम मूवमेंट्स ऐड करनी है। तो हम इसमें 2 मूवमेंट या 1 मूवमेंट कम करके देखेंगे पहले 120 तक। अभी भी ये स्लो है, अब हम इसको 90 तक कर देते हैं। ओके, अब हम इसका प्रीव्यू देखते हैं कंट्रोल इंटर से। अब क्या करेंगे, इसकी बॉडी को भी थोड़ा सा मूव करते हैं। यहाँ पर जाएंगे और ये वाली जो पोजीशन है यहाँ पर इसकी बॉडी को थोड़ा सा नीचे की तरफ मूव करवा लेते हैं। फर्स्ट फ्रेम को मैं कॉपी करके पेस्ट कर दिया, ऊपर हो गया। यहाँ पर भी हम इसको थोड़ा सा ऊपर और कर देंगे। ठीक है, और इस जगह पर ये सेम, अब देखते हैं। ओके, ओके, इसकी जो चूंच है वो मूव नहीं करी,
यहाँ पर भी हमें इसको मूव करवाना था। यहाँ पर ये नीचे था तो यहाँ पर इसको थोड़ा और नीचे ले जाते हैं। फर्स्ट और लास्ट को तो हम कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं। इसमें ज़्यादा नीचे मूव कर दिया, इसमें ऊपर गया, फिर यहाँ पर कोई चेंज, यहाँ पे नीचे आया और यहाँ पर कोई चेंज नहीं है तो यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे कर लेते हैं। ठीक है, अब देखते हैं। इस जगह पर इसकी बीक मूव नहीं करी थी। ओके ओके जी, अब हम देखते हैं इसका प्रीव्यू। कंट्रोल इंटर से इसका प्रीव्यू देख लेंगे। तो इस तरह से आप सिंपल वे में जो है ना बर्ड को एक जगह से दूसरी जगह पे मूव करवाने के लिए उसकी फ़्लाइट साइकिल्स ऐड कर सकते हैं। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। अगर आपने मेरे वॉक साइकिल्स वाले ट्यूटोरियल्स नहीं देखे हैं तो जाके वो ज़रूर देखें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको नेक्स्ट ट्यूटोरियल का नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।